आपके पास ओप्पो F31 प्रो 5G या और कोई फ़ोन है तो यहाँ पे आप क्लियर वॉइस की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले सेटिंग के ऑप्शन पे जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखता है, इसको क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आपको क्लियर वॉइस का ऑप्शन दिख जाता है। क्लियर वॉइस होता क्या, जैसे अगर आप कॉल पे हैं, बैकग्राउंड में अगर कोई सी भी वॉइस चल रही होगी तो वो बहुत डिस्टर्ब करती है आपको कॉलिंग में, आपको प्रॉपर आवाज़ सुनाई नहीं देती है। तो उस सिचुएशन में आप इसको इनेबल कर देंगे तो आपकी बैकग्राउंड की जितनी भी नॉइज़ होगी वो यहाँ पे सुनाई नहीं देगी। जैसे अगर आपका क्लियर वॉइस ऑफ रहता है तो आपको कुछ इस टाइप से साउंड सुनाई देता है, आपका बैकग्राउंड भी और कॉल भी, तो उसमें ना परफेक्ट आवाज़ नहीं आती है। जब आप इस ऑप्शन को ऑन कर देते हो तो आपकी आवाज़ इस टाइप से सुनाई देती है। तो इस ऑप्शन को यहाँ से आप ऑन कर लेंगे। पर इसमें भी मैं आपको एक चीज़ रेकमेंड नहीं करती हूँ कि जब जैसे अगर आप कई लोग बात, जैसे आपने किन्ने कॉल की और 2-3 लोग बात कर रहे हैं, तो बैकग्राउंड से भी अगर कोई बोलता है तो उसकी वॉइस आपको सुनाई नहीं देती है, तो उस सिचुएशन में आप इसको ऑफ कर लेंगे। तो इस टाइप से यहाँ से आप क्लियर वॉइस की सेटिंग कर लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।